गाड़ी देखो अपनी वो खड़ी वहाँ पे सामने। मम्मी और बनाने वाली रोटी और दूध बहुत अच्छी पड़ी है। भाई की छुट्टी है और आज ये चला रहा है पीसी, यानी आज इसके मजे। अब ये वाली कितनी देर तक यहाँ बैठा रहेगा। आएगी मम्मी, टेस्ट करेगी हमारा पनीर कि कैसा बना। तो देखते हैं। बना तो दिया बस मैंने, बाकी अब टेस्ट मम्मी बताएगी। तो फर्स्ट बाइट, वैसे सबने खा लिया, अब मम्मी लास्ट में खाएगी। कैसा है, नमक मिर्च मसाला ओके।